एक छोटे से गांव में मुन्नी नाम की एक बिल्ली रहती थी। उसे अपने खेत बहुत प्यारे थे। एक दिन उसने सोचा, क्यों न मैं गन्ने की फसल उगाऊं। उसने मेहनत से खेत जोते, पानी दिया और रोज सुबह गाना गाकर पौधों को खुश रखती। महीनों बाद खेत हरे भरे गन्नों से भर गए। मुन्नी खुशी से बोली, मेहनत का मीठा फल गन्ने जैसा मीठा होता है। वहां सब जानवर उसकी तारीफ करने लगे और मुन्नी मुस्कुराते हुए अपने खेतों में नाचने लगी।